सो हेलो गाइस, वेलकम आवर चैनल। सो गाइस आज हम बात करने वाले हैं कि वीडियो यानी कॉमेडी वीडियो के लिए वाइन्स के लिए आप कॉपीराइट साउंड कहाँ से डाउनलोड करें, यानी जिसमें कॉपीराइट साउंड ना हो। तो गाइस मैं सिंपली एक बात बता दूं, इसको डाउनलोड करने के लिए आपको किसी वेब ब्राउज़र की ज़रूरत पड़ेगी। आप वो ओपन कर ले अपना। फिर उसके बाद आपको करना क्या है, जैसे आपको स्लैब का साउंड डाउनलोड करना है तो आपको सिंपली यहाँ पे लिखना है स्लैब साउंड, ठीक है। और यहाँ पे ऐसे ही यानी हर किसी में लिख देना स्लैब साउंड नो कॉपीराइट। तो सिंपली जो पहली वेबसाइट जो आएगी जैसे ये आ रही है तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और इस पर देखना स्लैब का साउंड ये लिया। आपने देखा कितना काफ़ी बढ़िया है, फनी गर्ल बॉय, यानी देखिए ठीक है। अब जैसे आपने देखा ये साउंड है तो आपको सुनता हूँ डाउनलोड कैसे करना है। तो जैसे ये गया तो अब इस पे यानी स्लैब का साउंड है, जैसे अब इस पे ही क्लिक कर देना स्लैब वाले पे, ठीक है। स्लैब वाले पे क्लिक करने के बाद आपको करना क्या है, इससे नीचे की साइड स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे देगा यानी वेब में और MP3 इधर साइड में दो आइकन मिल रहे होंगे आपको। सिर्फ सिंपली आपको MP3 पे इस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब आते हैं दूसरे नंबर की बारी। दूसरे नंबर है जैसे सुपर पंच पंच, नो कॉपीराइट, ठीक है, नो कॉपीराइट सुपर पंच साउंड नो कॉपीराइट। अब इस पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना। अब देखना है आपने इस पे क्लिक कर लेना है आपने। फिर उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, पंच HD काफ़ी भयंकर था। और नीचे की आप जैसे करते जाओगे वहाँ पर आपको मिलते जाएंगे, जैसे ये पंच काफ़ी बढ़िया था। ठीक है, आपको ऐसे ही डाउनलोड कर लेना है। इसको डाउनलोड करने के लिए आपको करना क्या, जैसे किक की है तो स्पाइन किक, स्वाइप किक, राउंड किक, फैन पे, ठीक है। आपको करना क्या है, नॉकिंग द डोर वगैरह, यानी आपके जो भी आपको पसंद आए उसको डाउन यहाँ पे क्लिक करना है बैटमैन पंच पे। और यहाँ पे मैंने जैसे बताया था MP3, तो MP3 में इसको डाउनलोड कर लेना है। और भी बात आई इंस्पिरेशन साउंड इफेक्ट नो कॉपीराइट, ठीक है, इस पर क्लिक कर देना है इंसेप्शन साउंड। और इस पर ये पहली वाली वेबसाइट है, इस पर डाउनलोड जाना है आपको। अब आपको इसमें इस वाली वेबसाइट में समझ नहीं आएगा तो आपको बैक करना है। आपको ये नीचे वाली वेबसाइट है इसमें चले जाना है। यहाँ पे इसको बजा के भी देख, जैसे ये राउंड हिल में आपने देखा होगा। मैं अभी ये राउंड हिल की बात कर रहा हूँ, कैसे करी डाउनलोड करनी है। और दूसरी भी कर लीजिए। यहाँ पर बहुत सारे मिल जाएंगे, आपको सिंपली यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। तो ये हो गया इंसेप्शन वाला, ठीक है। बैक आते हैं अब। काफ़ी साउंड है आपकी, मैं जिसमें यानी लिंक तो नहीं दूंगा, क्योंकि लिंक दूंगा तो बहुत टाइम हो जाएगा। तो मैं सिंपल इसके नाम लिख दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से साउंड के एक नाम को कॉपी करना है और ऐसे ही लिख देना, यानी सिंपली और सर्च कर लेना। जो पहली वेबसाइट आएगी वहाँ पे देख लेना। या आप जब आप YouTube चलाते हो तो इतने तो समझदार हो गए, जो आप वहाँ से कैसे डाउनलोड करनी है वो आप कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है। तो तब तक के लिए टेक केयर। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, बेल आइकन को प्रेस करना और टेक केयर। वंदे मातरम।